નમસ્કાર મિત્રો, હું આજે લઈને આવી છું સીટેટ એક્ઝામનું 2021નું પ્રશ્નપત્ર અને જવાબ સાથે લઈને આવી છું. તો મિત્રો, જો તમે મારી આ ચેનલમાં નવા હો તો મારી આ ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલશો નહીં, જેથી કરીને પ્રથમ નોટિફિકેશન તમને તુરંત જ મળતી રહે અને મારા નવા નવા વિડીયો તમને જોવા મળી જશે. અને ઘણા બધા મેં વિડીયો અગાઉ પણ મૂકેલા છે, તે પણ જોવાનું ચૂકશો નહીં. તો વિદ્યાર્થી મિત્રો, આવનારી સીટેટ એક્ઝામમાં ખૂબ જ આ પ્રશ્નપત્ર ઉપયોગી થશે. તો ચાલો આપણે શરૂ કરીએ આજનો વિડીયો, સીટેટના પેપર 2021નું વિથ આન્સર. તો ચાલો આપણે શરૂ કરીશું. તો આપ વિડીયોને પૂરું જોવાનું ચૂકશો નહીં. તો ચાલો આપણે શરૂ કરીએ છીએ સીટેટ એક્ઝામનું પ્રશ્ન પેપર. તો એનો પ્રશ્ન એક છે, એક ખેલ ક્રિયા કે દોરાન ચોટ લગને પર રોહન લોને લગતા હે. યહ દેખકર ઉસકે પિતા ને કહા, લડકીઓ કી તરફ વ્યવહાર ના કરો, લડકે રોતે નહીં હે, પિતા કા યહ કથન. એક, ઓપ્શન એક, લૈંગિક રૂઢિવાદી કો દર્શાતા હે. ઓપ્શન દો, લૈંગિક રૂઢિવાદી તાઓ કો ચુનૌતી દેતા હે. ઓપ્શન ત્રણ, લૈંગિક ભેદભાવ કો કમ કરતા હે. ઓપ્શન ચાર, લૈંગિક સમાનતા કો બઢાવા દેતા હે. તો સહી સાચો જવાબ છે એ, લૈંગિક રૂઢિવાદિતાઓ કો દર્શાતા હે. પ્રશ્ન નંબર 2, એક પ્રતિ પ્રગતિશીલ કક્ષા મે, એક પ્રગતિશીલ કક્ષા મે. તો એના ઓપ્શન છે, ઓપ્શન એક છે, અધ્યાપકો અટલ પાઠ્યક્રમ કા પાલન કરના ચાહીએ. એમાં ઓપ્શન 2 છે, વિદ્યાર્થીઓ મે પ્રતિસ્પર્ધા પર બલ દેના ચાહીએ. ઓપ્શન 3 છે, જ્ઞાન કી સંરચના કે લીએ પ્રચુર મોકે પ્રદાન કરને ચાહીએ. ઓપ્શન 4 છે, વિદ્યાર્થીઓ કો ઉનકે અકાદમી અંકો કે આધાર પર નામાંકિત કરના ચાહીએ. તો સાચો જવાબ છે 3, જ્ઞાન કી સંરચના કે લીએ પ્રચુર મોકે પ્રદાન કરને ચાહીએ. પ્રશ્ન નંબર ત્રણ, એક ગતિવિધિ કે દોરાન છાત્રો કો સંઘર્ષ કરતે દેખ, એક અધ્યાપિકા બચ્ચો કો સંકેત ઓર ઇશારે જૈસે ક્યાં ક્યો કેસે પ્રદાન કરને કા ફેસલા લેતી હે. વેમ લેવ વાયો વાયગોત્સ્કી કે સિદ્ધાંત કે અનુસાર અધ્યાપિકા કી યહ યોજના. તો એના ઓપ્શન છે, ઓપ્શન 1, બચ્ચો કો અધિગમ કે લીએ અનુપ્રેરિત નિષ્પ્રેરિત કરેગી. ઓપ્શન 2 છે, અધિગમ કે લીએ પાળ આધારભૂત સંરચના કા કામ કરેગી. ઓપ્શન 3 છે, છાત્રો મેં પ્રત્યાહાર નિકાસ પ્રવૃત્તિ યા પેદા કરેગી. ઓપ્શન 4 છે, અધિગમ કી પ્રક્રિયા મેં અર્થહીન હોગી. એનો સાચો જવાબ છે ઓપ્શન 2. પ્રશ્ન નંબર 4, બચ્ચો કે સામાજિકીકરણ કે સંદર્ભ મેં નિમ્ન મેં સે કોણ સા કથન સહી હે. તો ઓપ્શન છે 1, વિદ્યાલય સામાજિકરણ કા એક દ્વિતીય કારક હે ઓર પરિવાર સામાજિકરણ કા એક પ્રાથમિક કારક હે. ઓપ્શન 2 છે, વિદ્યાલય સામાજિકરણ કા એક પ્રાથમિક કારક હે ઓર સમકક્ષી સામાજિકરણ કે દ્વિતીય કારક હે. ઓપ્શન 3 છે, સમકક્ષી સામાજિકરણ કે પ્રાથમિક કારક હે ઓર પરિવાર સામાજિકરણ કા એક દ્વિતીય કારક હે. ઓપ્શન 4, પરિવાર એવમ જનસંચાર દોનો સામાજિકીકરણ કે દ્વિતીય કારક હે. તો એનો સાચો જવાબ છે 1, વિદ્યાલય કે સામાજિકરણ કા એક દ્વિતીય કારક હે ઓર પરિવાર સામાજિકીકરણ કા એક પ્રાથમિક કારક હે. પ્રશ્ન નંબર 5, બહુબુદ્ધિ કા સિદ્ધાંત જોર દેતા હે કી બુદ્ધિ. ઓપ્શન 1 છે, બુદ્ધિ લબ્ધિ કેવલ વસ્તુનિષ્ઠ પરીક્ષણો દ્વારા હી માપી જતી હે. ઓપ્શન 2, એક આયામ મેં બુદ્ધિમત્તા અન્ય સભી આયામો મેં બુદ્ધિમત્તા નિર્ધારિત કરતી હે. ઓપ્શન 3 છે, બુદ્ધિમત્તા કી વિભિન્ન દિશાએ હે. ઓપ્શન 4, બુદ્ધિમત્તા મેં કોઈ વ્યક્તિગત વિભિન્નતા નહીં હોતી હે. પ્રશ્ન નંબર 6, એનો આન્સર છે 5મા ક્વેશ્ચનનો, ઓપ્શન 3, બુદ્ધિમત્તા કી વિભિન્ન દિશાએ હે. પ્રશ્ન નંબર 6, લોરેન્સ કોલબર્ગ કે સિદ્ધાંત કે અનુસાર કિસી કાર્ય કો ઇસીલિયે કરના ચાહીએ ક્યુંકી દૂસરે ઉસે સ્વીકૃતિ દેતે હે. નૈતિક વિકાસ કે ખાલી જગ્યા ચરણ કો દર્શાતા હે. તો એનો ઓપ્શન છે, પ્રથાપૂર્વ
ઓપ્શન બે છે પ્રથાગત, ઓપ્શન ત્રણ છે ઉત્તર પ્રથાગત, ઓપ્શન ચાર છે અમૃત સંક્રિયાત્મક. તો સાચો જવાબ છે બે, પ્રથાગત. પ્રશ્ન નંબર સાત, લેવ વાયોગ્સ્કી કા સામાજિક સાંસ્કૃતિક પરિપ્રેક્ષ્ય અધિગમ પ્રક્રિયા મેં ખાલી જગ્યા કે મહત્વ પર જોર દેતા હે. ઓપ્શન એક છે સાંસ્કૃતિક ઉપકરણો, ઓપ્શન બે છે ગુણારોપણ, ઓપ્શન ત્રણ છે અભિપ્રેરણા, ઓપ્શન ચાર છે સંતુલીકરણ. તો એનો સાચો જવાબ છે સાંસ્કૃતિક ઉપકરણ એક. પ્રશ્ન નંબર આઠ, જીન પિયાજે અપને સંજ્ઞાત્મક વિકાસ કે સિદ્ધાંત મેં સંજ્ઞાત્મક સંરચનાઓ કો ખાલી જગ્યા કે રૂપ મેં વર્ણિત કરતે હે. ઓપ્શન એક છે મનોવૈજ્ઞાનિક ઉપકરણો, ઓપ્શન બે ઉદ્દીપક અનુક્રિયા સંબંધ, ઓપ્શન ત્રણ વિકાસ કા સમીપસ્થ ક્ષેત્ર, ઓપ્શન ચાર છે સ્કીમા મનોબંધ. એનો સાચો જવાબ છે ઓપ્શન ચાર સ્કીમા મનોબંધ. પ્રશ્ન નંબર નવ, જીન પિયાજ કે સંજ્ઞાત્મક વિકાસ કે સિદ્ધાંત મેં પૂર્વ સંક્રિયાત્મક અવસ્થા મેં વિકાસ કા મુખ્ય ગુણ ક્યાં હોતા હે. એના ઓપ્શન છે ઓપ્શન એક અમૃત સોચ કા વિકાસ, ઓપ્શન બે વિચાર સોચ મેં કેન્દ્રીકરણ, ઓપ્શન ત્રણ પરિકલ્પિત નિગમાત્મક સોચ, ઓપ્શન ચાર સંરક્ષણ ઓર પદાર્થો કો ક્રમબદ્ધ કરને કી ક્ષમતા. તો સાચો જવાબ છે ઓપ્શન બે વિચાર સોચ મેં કેન્દ્રીકરણ. પ્રશ્ન નંબર દસ, વિકાસ કે સંદર્ભ મેં નિમ્નલિખિત મેં સે કોણ સા કથન સહી હે. ઓપ્શન એક વિકાસ કી દર સભી સંસ્કૃતિઓ મેં સભી કે લીએ સમાન હોતી હે. ઓપ્શન બે વિકાસ કેવલ વિદ્યાલય મેં હોને વાલે અધિગમ સે હી હોતા હે. ઓપ્શન ત્રણ વિકાસ કેવલ બાલ્યાવસ્થા કે દોરાની હોતા હે. ઓપ્શન ચાર વિકાસ બહુઆયામી હોતા હે. હવે એનો આન્સર છે ઓપ્શન ચાર વિકાસ બહુઆયામી હોતા હે. પ્રશ્ન નંબર અગિયાર, જન્મ સે કિશોરાવસ્થા તક બચ્ચો મેં વિકાસ કિસ ક્રમ મેં હોતા હે. ઓપ્શન છે સાંવેગિક, મૃત અને અમૃત. ઓપ્શન બે છે અમૃત સાંવેગિક મૃત, ઓપ્શન ત્રણ મૃત અમૃત સાંવેદિક, ઓપ્શન ચાર અમૃત મૃત સાંવેદિક. તો સાચો જવાબ છે એક સાંવેદિક મૃત અને અમૃત. પ્રશ્ન નંબર બાર, એક પ્રગતિશીલ કક્ષા મેં વ્યક્તિગત વિભિન્નતાઓ કો કિસ પ્રકાર દેખા જાના ચાહીએ. તો ઓપ્શન છે અધિગમ કી પ્રક્રિયા મેં બાધા, ઓપ્શન બે છે અધ્યાપક કે પક્ષ પર અસફળતા, ઓપ્શન ત્રણ છે યોગ્યતા આધારિત સમૂહ બનાને કા માપદંડ, ઓપ્શન ચાર છે અધ્યાપન અધિગમ પ્રક્રિયા કી પરિયોજના કે લીએ મહત્વપૂર્ણ. હવે સાચો જવાબ છે ચાર અધ્યાપન અધિગમ પ્રક્રિયા કી પરિયોજના કે લીએ મહત્વપૂર્ણ. પ્રશ્ન નંબર તેર, એક સમાવેશી કક્ષા મેં ખાલી જગ્યા પર જોર હોના ચાહીએ. ઓપ્શન છે પ્રદર્શન અભિમુખી લક્ષ્યો, ઓપ્શન બે છે અભિભેદી સમરૂપી નિર્દેશો, ઓપ્શન ત્રણ છે સામાજિક પહેચાન કે આધાર પર છાત્રો કે અલગાવ, ઓપ્શન ચાર છે હર બચ્ચે કે સામર્થ્ય કો અધિકતમ કરને કે લીએ અવસર પ્રદાન કરને કે કરને. હવે સાચો જવાબ છે ચાર. પ્રશ્ન નંબર ચૌદ, દિવ્યાંગજન અધિકાર અધિનિયમ 2016 કે અનુસાર નિમ્ન મેં સે કિસ શબ્દાવલી કા પ્રયોગ ઉપયોગ હે. તો એના ઓપ્શન છે એક મંદિત છાત્ર, ઓપ્શન બે વિકલાંગ છાત્ર, ઓપ્શન ત્રે તો ઓપ્શન ત્રણ છાત્ર જીસે શારીરિક દિવ્યંગતા હે, ઓપ્શન ચાર છાત્ર જીસકા અશક્ત શરીર હે. તો એનો સાચો જવાબ છે ત્રણ. પ્રશ્ન નંબર પંદર, અધિગમ કઠિનાઈઓ સે જૂઝતે છાત્રો કી જરૂરતો કો સંબોધિત કરને કે લીએ એક અધ્યાપક કો ક્યાં નહીં કરના ચાહીએ. તો એના ઓપ્શન છે એક દ્રશ્ય શ્રાવ્ય સામગ્રી કા ઇસ્તેમાલ, ઓપ્શન બે સંરચનાત્મક શિક્ષાશાસ્ત્રીય અભિગમો કા ઇસ્તેમાલ,
ऑप्शन त्रण छे व्यक्तिगत शैक्षिक योजना बनाना, ऑप्शन चार छे शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचना का प्रयोग करना। तो साचो जवाब छे चार। प्रश्न नंबर 16, सृजनात्मकता की पहचान का मुख्य लक्षण क्या है? ऑप्शन छे एक कम परिज्ञानता, बोधगम्यता, ऑप्शन बे अपसारी चिंतन, ऑप्शन त्रण अति सक्रियता, ऑप्शन चार असतर्कता। एनो साचो जवाब छे अपसारी चिंतन, ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 17, विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमनकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को, ऑप्शन छे एक विविधता संबंधी मुद्दों पर बातचीत डालनी चाहिए, ऑप्शन बे विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए, ऑप्शन त्रण सभी के लिए मानकीकृत अलंकरणों का इस्तेमाल करना चाहिए, ऑप्शन चार ऐसे कथनों का इस्तेमाल करना चाहिए जो नकारात्मक रूढ़िबद्ध धारणाओं को मजबूत करे। तो साचो जवाब छे बे। प्रश्न नंबर 18, समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है? ऑप्शन छे एक लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देकर, ऑप्शन बे समस्या के हल हेतु अटल प्रक्रिया के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर, ऑप्शन त्रण समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर, ऑप्शन चार विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा कर। हवे साचो जवाब छे ऑप्शन त्रण। प्रश्न नंबर 19, अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकते हैं? ऑप्शन एक बच्चे को दंड देकर, ऑप्शन बे प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्य पर जोर देकर, ऑप्शन त्रण बच्चों को बहुत आसान क्रियाकलाप देकर, ऑप्शन चार यंत्रवत याद करने पर जोर देकर। साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 20, शर्मिंदगी एना ऑप्शन छे एक का ज्ञान संज्ञान के कोई संबंध नहीं है, ऑप्शन बे का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, ऑप्शन त्रण बच्चों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए बहुत प्रभावशाली है, ऑप्शन चार के प्रभाव को के भाव को अध्यापक अधिगम प्रक्रिया में बारंबार पैदा करना चाहिए। प्रश्न नंबर साचो जवाब छे बे का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। प्रश्न नंबर 21, निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? ऑप्शन एक विषय वस्तु को यंत्रवत याद करना, ऑप्शन बे संकल्पना के बीच संबंध खोजना, ऑप्शन थ्री बिना विश्लेषण के अवलोकन करना, ऑप्शन चार अनुकरण नकल और दोहराना। तो साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 22, एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों को विश्लेषण करना चाहिए क्योंकि, ऑप्शन एक छे इसके आधार पर वह दंड की मात्रा निर्धारित कर सकती है, ऑप्शन बे त्रुटियों की समझ अध्यापन अभिगमन प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है, ऑप्शन थ्री इसके आधार पर वह ज्यादा त्रुटियों करने वाले छात्रों को दूसरे छात्रों से अलग कर सकती है, ऑप्शन चार अधिगम केवल त्रुटियों के शोधन पर निर्भर है। तो साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 23, बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब, ऑप्शन एक छे सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाए, ऑप्शन बे छे वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हो, ऑप्शन त्रण अधिगम सामाजिक संदर्भ में हो, ऑप्शन चार विषय वस्तु को बहुरूपों में प्रस्तुत किया गया हो। साचो जवाब छे ऑप्शन ए। प्रश्न नंबर 24, अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है? ऑप्शन एक छे उच्च उत्तेजना उच्च भय, ऑप्शन बे छे निम्न उत्तेजना उच्च भय, ऑप्शन त्रण संतुलित उत्तेजना कोई भय नहीं, ऑप्शन चार छे कोई उत्तेजना नहीं कोई भय नहीं। साचो जवाब छे ऑप्शन त्रण। प्रश्न नंबर 25, अधिगम का संरचनात्मक विचार यह सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में,
ऑप्शन छे ए बच्चों की भूमिका कोई भूमिका नहीं होती है, ऑप्शन बी बच्चे पूर्ण रूप से वयस्कों को पर निर्भर रहते हैं, ऑप्शन थर्ड बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं, ऑप्शन चार बच्चे पूर्ण रूप से पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर रहते हैं। तो साचो जवाब छे ऑप्शन त्रण। प्रश्न नंबर 26, अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? ऑप्शन एक योग्यता सुधार्य है, ऑप्शन बे योग्यता अटल है, ऑप्शन त्रण प्रयोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑप्शन चार असफलता अनियंत्रित है। तो एनो साचो जवाब छे ऑप्शन एक। हवे प्रश्न नंबर 27, निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों में संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक है? ऑप्शन एक प्रतिस्पर्धा आधारित प्रतिस्पर्धाएं, ऑप्शन बे पाठ्यपुस्तक केंद्रित शिक्षा शास्त्र, ऑप्शन त्रण वारंवार परीक्षाएं, ऑप्शन चार अन्वेषण और संवाद। साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 28, एक कार्य के दौरान साइना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य किस प्रकार प्रगति कर सकती है? लेव वायोक्की के भाषा और चिंतन सोच में के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक्य दर्शाता है? ऑप्शन एक संज्ञात्मक अपरिपक्वता, ऑप्शन बी स्वनियमन, ऑप्शन त्रण आत्मकेंद्रिता, ऑप्शन चार मनोवैज्ञानिक विकार। साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 29, मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए। ऑप्शन एक विद्यार्थियों को नामांकित करना, ऑप्शन बे योग्यता आधारित समूहों में विद्यार्थियों को विभाजित करना, ऑप्शन त्रण विद्यार्थियों की जरूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना, ऑप्शन चार पुरस्कार विवरण हेतु उच्च अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की पहचान करना। साचो जवाब छे ऑप्शन त्रण। प्रश्न नंबर 30, बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस पर प्रतिरोपित किया जा सकता है? तो ऑप्शन छे ए केवल अनुवांशिकता पर, केवल पर्यावरण पर, केवल अनुवांशिकता पर ना पर्यावरण पर, ऑप्शन चार अनुवांशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर। साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 31, 1 सेंटीमीटर वाले 48 छोटे वर्गों को कुल कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है कि परिणामी क्षेत्रफल 48 सेंटीमीटर टू हो? तो एनो साचो जवाब छे ऑप्शन छे एक ऑप्शन एक 6, ऑप्शन बे 4, ऑप्शन 3 5, ऑप्शन 4 2। साचो जवाब छे ऑप्शन 3 5। प्रश्न नंबर 32, विद्यालय की सभा में एक कक्षा के विद्यार्थी एक पंक्ति में खड़े हैं, दोनों सिरों से ही रूही का 19वां स्थान है, उस कक्षा में कुल कितने छात्र उपस्थित है? ऑप्शन एक 38, ऑप्शन बे 37, ऑप्शन त्रण 36, ऑप्शन चार 40। साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 33, अस्मिता विद्यालय की गोष्ठी में 8:30 AM से 15 मिनट पहले पहुंची, वह अपने सहकर्मी से आधा घंटा पहले पहुंची, जो कि गोष्ठी के लिए 40 मिनट की देरी से पहुंचा, गोष्ठी का निर्धारित समय क्या था? ऑप्शन एक 8:15 AM, ऑप्शन बे 9:10 AM, ऑप्शन त्रण 8:45 AM, ऑप्शन चार 8:05 AM। साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 34, एक संख्या 100 के आधे से अधिक है, यह 6 दहाई से अधिक और 8 दहाई से कम है, इसके अंकों का योग 9 है, उसका दहाई का अंक इकाई के अंक से का दुगुना है, तो संख्या क्या है? ऑप्शन एक 72, ऑप्शन बे 63, ऑप्शन त्रण 54,
ऑप्शन चार 81 साचो जवाब छे ऑप्शन बे 63। प्रश्न नंबर 35 विभिन्न स्टेशनरी लेखन सामग्री वस्तुओं की दरें नीचे दी गई है। ऑप्शन छे सोहेल ने एक पैकेट क्रेयॉन, दो पैकेट पेंसिल, एक पैकेट स्केच पेन, एक कैंची, चमकीले कागज की 5 सीटें और एक पैकेट सजावटी स्टिकर खरीदे, उसके उसको कितना भुगतान करना होगा। ऑप्शन ए 98 रुपया, ऑप्शन बे 86 रुपया, ऑप्शन 300 रुपया, ऑप्शन 4 102 रुपया। तो साचो जवाब छे ऑप्शन 3। પ્રશ્ન નંબર 36 એક રેલગાડી પટના સે 30 મે 2020 કો 23-40 ઘંટે પર ચલતી હૈ ઓર મુંબઈ 1 જૂન 2020 કો 5-15 પે ઘંટે પર પહોંચતી હૈ રેલગાડી કી યાત્રા કુલ સમય કિતના હૈ ઓપ્શન 1 28 ઘંટે 20 મિનિટ ઓપ્શન 2 29 ઘંટે 35 મિનિટ ऑप्शन 3 29 घंटे 15 मिनिट ऑप्शन 4 28 घंटे 25 मिनिट। साचो जवाब छे ऑप्शन 2। प्रश्न नंबर 37 एक 5 अंकों वाली संख्या में 100वें स्थान पर स्थान का अंक 10, 1000वें स्थान का अंक 3 चौथाई है और 10वें स्थान का अंक 100वें स्थान के अंक का 2/3 है। 10वें स्थान का अंक सबसे छोटी अभाज्य संख्या का वर्ग है और 1000वें स्थान का अंक एक अंक की अंक वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या है। यदि 21वें स्थान का अंक सबसे बड़ी एक अंक वाली विषम संख्या है तो संख्या है। ऑप्शन छे 1 87,649, ऑप्शन 2 49,327, ऑप्शन 3 83,419, ऑप्शन 4 42,937। साचो जवाब छे ऑप्शन 1। प्रश्न नंबर 38 17,863 पाने के लिए 8,008, 8,088, 8,808 के योग में से क्या घटना घटाना होगा। तो एना ऑप्शन 1 6,121, ऑप्शन 2 6,131, ऑप्शन 3 7,041, ऑप्शन 4 7,141। तो साचो जवाब छे ऑप्शन 3। પ્રશ્ન નંબર 39 16 લિટર ધારિતા વાલી એક બાલ્ટી પૂર્ણ રૂપ સે પાણી સે ભરી હુઈ હૈ બાલ્ટી કે ઇસ પાણી કો છોટે છોટે બર્તનો મે ભરા જા રહા જાના હૈ બાલ્ટી મે ભરે સમસ્ત પાણી કો એક મગ દ્વારા 50 બાર પૂર્ણતયા ભર કર છોટે છોટે બર્તનો મે સ્થાનાંતરિત કિયા જાતા હૈ મગ કી ધારિતા ક્યા હૈ ઓપ્શન 1 225 મિલી, ઓપ્શન 2 છે 250 મિલી, ઓપ્શન 3 છે 275 મિલી, ઓપ્શન 4 છે 320 મિલી। સાચો જવાબ છે ઓપ્શન 4। પ્રશ્ન નંબર 45 એક ટેક્સી કા મીટર પહેલે 2 કિલોમીટર કી યાત્રા કે લિયે 50 રૂપિયા કા ભાડા દિખાતા હૈ ઓર ઉસકે બાદ પ્રતિ કિલોમીટર કી યાત્રા કે લિયે 100 રૂપિયે કા ભાડા દિખાતા હૈ। મંજુ ને અપને ઘર સે રેલવે સ્ટેશન તક કી યાત્રા કે લિયે 258 રૂપિયે કિરાયા દિયા, ઉસકે ઘર સે રેલવે સ્ટેશન કી દૂરી કિતની હોગી। તો દેખતે હૈ ઓપ્શન 1 12 કિલોમીટર, ઓપ્શન 2 13 કિલોમીટર, ઓપ્શન 4 15 કિલોમીટર, ઓપ્શન 4 18 કિલોમીટર। તો સાચો જવાબ છે ઓપ્શન 3। પ્રશ્ન નંબર 41 નિમ્નલિખિત તાલિકા મારિયા ઓર સહનાજ દ્વારા 100 મે સે પ્રાપ્ત 5 વિષયો કે અંક દર્શાતી હે ઇસમે તો આપ દેખ સકતે હે અંગ્રેજી ગણિત સામાજિક વિજ્ઞાન હિન્દી અને
विज्ञान। ऊपर दी गई तालिका के आधार पर निम्नलिखित में से सही कथन को पहचानिए। एमा ऑप्शन एक छे, भाषा को छोड़कर मारिया ने सहनाज से प्रत्येक विषय में अधिक अंक प्राप्त किया है। ऑप्शन बे, मारिया ने सहनाज से केवल दो विषय में अधिक अंक प्राप्त किए हैं। ऑप्शन त्रण, गणित और विज्ञान में सहनाज ने कुल प्राप्तांक इन विषयों में से मारिया के कुल प्राप्तांक से अधिक है। ऑप्शन चार, मारिया और सहनाज ने कुल प्राप्तांक समान है। तो साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 42, गणित के शिक्षण अधिगमन संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया वांछनीय है। ऑप्शन एक, भ्रांति को रोकने के लिए मुक्त उत्तर वाले प्रश्नों से बचना चाहिए। ऑप्शन बे, संकल्पनाओं की अंतर्दृष्टि समझ को प्रोत्साहित करना चाहिए। ऑप्शन त्रण, खुली पुस्तक परीक्षा से बचना चाहिए। ऑप्शन चार, विद्यार्थियों को बताना चाहिए कि प्रश्नों को हल करने के लिए निर्धारित कदमों का अनुकरण करें। साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 43, गणित के कक्ष में अध्यापक ने निम्नलिखित कुछ प्रश्न प्रस्तुत किए हैं। एमां ए, उस आयत का क्या क्षेत्रफल है जिसकी एक भुजा 5 सेंटीमीटर और परिमाप 30 सेंटीमीटर है। बी, उन संख्याओं का समुच्चय ज्ञात कीजिए जिसका माध्य 4 है। 0, 8 के मध्य सभी अभाज्य संख्याओं की सूची बनाइए। आयतों के बारे में आपको जो भी गणितीय जानकारी है मुझे बताइए। ऑप्शन एक छे, ऑप्शन बे, ऑप्शन त्रण लखेला छे, एमां साचो जवाब छे ऑप्शन चार, ए एवं सी बंद सिरे वाले प्रश्न है और बी और डी मुक्त सिरे वाले प्रश्न है। प्रश्न नंबर 44, गणित के शिक्षण अधिगमन पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव होने की संभावना न्यूनतम है। ऑप्शन ए, प्रतिपुष्टि की गुणवत्ता में वृद्धि। ऑप्शन बे, मूल्यांकन के परिणामों में के प्रयोग से शिक्षण में परिवर्तन करना। ऑप्शन त्रण, मूल्यांकन के कारण छात्रों के आत्मविश्वास पर प्रभाव पड़ने के तरीकों की जानकारी देना। ऑप्शन चार, छात्रों के गलत उत्तरों के पूरे हल देना। साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 45, रोहित के अनुभव किया कि वर्ग एक समचतुर्भुज और एक आयत दोनों ही है। वह बेन हिल के मानस चिंतन के कौन से चरण पर है। आंसर छे एक, ऑप्शन छे स्तर 0 पहचानना। ऑप्शन बे छे स्तर 1 विश्लेषण। 3 छे स्तर 2 संबंध। 4 ऑप्शन छे स्तर 3 निगमन। साचो जवाब छे ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 46, किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होता है। पूर्ण संख्याओं के इस गुण को इस प्रकार उल्लेखित किया जाता है। ऑप्शन एक, संवर्ग गुण। ऑप्शन बे, क्रम विनिमय गुण। ऑप्शन त्रण, साहचर्य गुण। ऑप्शन चार, वितरण गुण। साचो जवाब छे ऑप्शन एक, संवर्ग गुण। प्रश्न नंबर 47, गणित के शिक्षण अधिगम के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। ऑप्शन एक, गणितीय अधिगम एक सामाजिक प्रक्रिया है जिसमें संवाद सम्मिलित है। ऑप्शन बे, गणितीय ज्ञान की रचना में संस्कृति और संदर्भों की भूमिका नहीं है। ऑप्शन त्रण, नमूनों के अवलोकन के और सामान्यकरण से प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थियों में गणितीय ज्ञान का सर्जन किया जा सकता है। ऑप्शन चार, गणितीय ज्ञान के सर्जन में और तर्क और वार्ता की महत्वपूर्ण भूमिका है। साचो जवाब छे ऑप्शन बे।
प्रश्न नंबर 48, प्राथमिक स्तर पर संख्याओं को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है? ऑप्शन एक छे ए और बी, ऑप्शन बी छे बी और सी, ऑप्शन त्रण छे ए अने डी, अने ऑप्शन चार छे सी अने डी। तो साचो जवाब छे ऑप्शन त्रण। प्रश्न नंबर 49, प्राथमिक स्तर पर गणित पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू अत्यंत महत्वपूर्ण है? ऑप्शन एक गणित के गणित को बच्चों से जीवन का अनुभव का भाग बनाना, ऑप्शन बे परिकलन में परिशुद्धता विकसित करना, ऑप्शन त्रण उच्चतर पढ़ाई के रोजगार के लिए तैयार करना, ऑप्शन चार प्रौद्योगिकी के लिए प्रोत्साहन और तैयारी कराना। तो साचो जवाब छे ऑप्शन एक। प्रश्न नंबर 50, निम्नलिखित क्रियाकल्पों को में से किससे विद्यार्थियों में त्रिविम विवेचन विकसित होने की सर्वाधिक संभावना है? ऑप्शन एक एक संख्या चार्ट में नमूने को पहचानना, ऑप्शन बे सुडोकू पहेली को हल करना, ऑप्शन थ्री चौपड़ आकृतियों को पहचानना, ऑप्शन चार आंकड़ों को निरूपित करने के लिए दंड आलेख खींचना। तो साचो जवाब छे ऑप्शन त्रण। प्रश्न नंबर 51, बच्चों को भिन्न संकल्पना पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से क्या अत्यंत उपयुक्त है? ऑप्शन एक गिनतारा, ऑप्शन बे जियो बोर्ड, ऑप्शन त्रण संख्या चार्ट, ऑप्शन चार किजिनियर छडे। तो साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 52, गणित की प्रकृति के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन एक गणितिक ज्ञान की संरचना में तर्क कौशल महत्वपूर्ण है, ऑप्शन बे गणितिक संकल्पनाओं की प्रकृति श्रेणीबद्ध है, ऑप्शन त्रण प्राथमिक स्तर पर गणित प्रत्यक्ष है और कल्पना की आवश्यकता नहीं है, ऑप्शन चार गणित के विषयों में सही संचारण के लिए विशेष शब्दावली का प्रयोग होता है। साचो जवाब छे ऑप्शन त्रण। प्रश्न नंबर 53, निम्नलिखित कथनों में से किसमें संख्या तीन का प्रयोग प्रम सूचक भाव में होता है? ऑप्शन एक मैं इस इमारत की तीसरी मंजिल पर रहता हूँ, ऑप्शन बे इस घर में तीन कमरे हैं, ऑप्शन त्रण प्रत्येक समूह में तीन टीम सदस्य है, ऑप्शन चार इस डिब्बे में तीन पेंसिल के कई समूह है। साचो जवाब छे ऑप्शन एक। प्रश्न नंबर 54 छे शुद्ध कथन को पहचानिए, ऑप्शन एक यदि दो आकृतियों का क्षेत्रफल समान है तो उसका परिमाप समान होगा, यदि दो आकृतियों का परिमाप समान है तो उसका क्षेत्रफल समान होगा, ऑप्शन त्रण परिमाप और क्षेत्रफल का भाव मात्र समान होता है, ऑप्शन चार किसी आकृति का आकार और परिमाप का निर्धारण करता है। हवे साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 55, गणितिक पाठ्यक्रम के संबंध में शुद्ध कथन को पहचानिए, ऑप्शन एक बीज गणितीय विचारों की नींव प्राथमिक स्तर पर डाली जा सकती है, ऑप्शन बे भिन्नों की संकल्पना का परिचय केवल उच्च प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए, ऑप्शन त्रण समझ को बेहतर करने के लिए ऋणात्मक संख्याओं की संकल्पनाओं का परिचय प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए, ऑप्शन चार क्षेत्रफल मापन की संकल्पना का परिचय केवल उच्च प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए। साचो जवाब छे ऑप्शन एक। प्रश्न नंबर 56, प्राथमिक स्तर पर त्रिभुजों की अवधारणा का परिचय देने के लिए संबंध में शुद्ध कथन को पहचाने, प्रश्न ऑप्शन एक सबसे पहले त्रिभुज की परिभाषा दी जानी चाहिए, ऑप्शन बे संप्राति से बचने के लिए बच्चों को केवल समबाहु त्रिभुज ही प्रस्तुत कराने चाहिए, ऑप्शन त्रण बच्चों के
समक्ष विभिन्न प्रकारों के त्रिभुज प्रस्तुत किए जाने चाहिए, परंतु अन्य आकृतियों से दूर रखना चाहिए। ऑप्शन चार, बच्चों के समक्ष सभी प्रकार की त्रिभुज एवं अन्य आकृतियों भी प्रस्तुत करानी चाहिए। तो साचो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 57, एक विभाजन के प्रश्न में भावक भागफल भाजक भागफल का 5 गुना है और क्षेत्रफल का दुगुना है, यदि क्षेत्रफल 5 है तो संख्या क्या है? ऑप्शन एक 52, ऑप्शन बे 15, ऑप्शन 3 25, ऑप्शन 4 48। साचो जवाब छे ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 58, 5 क्रमात्मक संख्याओं का योग 20 है तो प्रथम 3 क्रमागत संख्याओं का योग क्या होगा? तो ऑप्शन छे ऑप्शन एक 5, ऑप्शन बे 9, ऑप्शन 3 11, ऑप्शन 4 12। साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 59, एक वर्ग के रूप में तार 144 सेंटीमीटर 2 का क्षेत्रफल घेरती है तो यदि इसी तार को एक आयत के रूप में मोड़ा जाए तो उसकी लंबाई 16 सेंटीमीटर है तो कितना क्षेत्रफल घेरा जाएगा? ऑप्शन एक 124 सेंटीमीटर, ऑप्शन बी 48 सेंटीमीटर, ऑप्शन थ्री 128 सेंटीमीटर, ऑप्शन चार 96 सेंटीमीटर। साचो जवाब छे ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 60, निम्नलिखित में से भिन्नों में से सबसे बड़ी और दूसरी सबसे बड़ी विभिन्न बड़ी भिन्न क्रमशः क्या है? ऑप्शन एक, साचो जवाब छे ऑप्शन एक। प्रश्न नंबर 61, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का संघ शासित प्रदेश नहीं है? ऑप्शन एक लद्दाख, ऑप्शन बे जम्मू कश्मीर, ऑप्शन 3 मणिपुर, ऑप्शन 4 चंडीगढ़। साचो जवाब छे ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 62, निम्नलिखित में से कौन से कच्चे तेल के उत्पादक है? ऑप्शन एक बॉम्बे हाई पश्चिम बंगाल, ऑप्शन बे असम ओडिशा, ऑप्शन 4 गुजरात और तमिलनाडु, ऑप्शन 4 बिहार और बॉम्बे हाई। सो साचो जवाब छे ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 63, हमारे देश का संविधान निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बनाया गया था? ऑप्शन एक मोहनदास करमचंद गांधी, ऑप्शन बे सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन 3 डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब आंबेडकर, ऑप्शन 4 डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण। साचो जवाब छे ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 64, पौधों के लिए किए जाने वाले नीचे दिए गए कार्यों पर विचार कीजिए। तो साचो जवाब प्रश्न ऑप्शन छे एक केवल ए अने बी, ऑप्शन बी बीजो छे सी और डी, ऑप्शन त्रीजो छे बी सी और डी, ऑप्शन 4 छे ए सी और डी। तो साचो जवाब छे ऑप्शन 4। प्रश्न नंबर 65, पोचमपल्ली भारत के दक्षिण राज्य का एक कस्बा है जो सुंदरता से डिजाइन की गई चमकदार रंगों की पोचमपल्ली साड़ियों और विशेष प्रकार की बुनाई जिसे भी पोचमपल्ली घी कहते हैं के लिए प्रसिद्ध है, यह कस्बा अब किस राज्य का भाग है? ऑप्शन एक कर्नाटक, ऑप्शन बी केरल, ऑप्शन थ्री तेलंगाना, ऑप्शन 4 तमिलनाडु। तो साचो जवाब छे ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 66, निम्नलिखित में से खाद्य पदार्थों के उस समूह को चुनिए जिसके प्रत्येक सदस्य में लोह तत्व प्रचुर मात्रा में है। ऑप्शन एक गुड़ आंवला टमाटर, ऑप्शन 2 आंवला पालक गुड़, ऑप्शन 3 आंवला बंद गोभी टमाटर, ऑप्शन 4 बंद गोभी आंवला पालक। साचो जवाब छे ऑप्शन 2। प्रश्न नंबर 57, निम्नलिखित में से पक्षियों का वह समूह चुनिए जिसका प्रत्येक सदस्य हमारी तुलना में 4 गुनी अधिक दूरी से वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं। तो ऑप्शन एक काकता कौवा मोर, ऑप्शन बे बाज कबूतर तोता, ऑप्शन 3 कौवा चील बुलबुल, ऑप्शन 4 बाज चील गिद्धड़। तो साचो जवाब छे ऑप्शन 4। प्रश्न नंबर 68, नीचे दिए गए किस राज्य के ग्रामीण लोग अपने ढालू छत वाले लकड़ी के मकान मजबूत वास और खंभों पर धरती से
3 से 5 मीटर की ऊंचाई पर बनाते हैं। ऑप्शन एक राजस्थान, ऑप्शन बे लद्दाख, ऑप्शन 3 असम, ऑप्शन 4 ओडिशा। साचो जवाब है ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 69, भारत के मानचित्र में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष गांधीनगर गुजरात की राजधानी और पटना बिहार की राजधानी के दिशाएं क्रमशः है। ऑप्शन एक दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम, ऑप्शन बे दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व, ऑप्शन 3 दक्षिण पूर्व सॉरी उत्तर पूर्व और दक्षिण पश्चिम, ऑप्शन 4 दक्षिण पश्चिम और उत्तर पूर्व। साचो जवाब है ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 70, निम्नलिखित में से किसने मटर के पौधे के साथ प्रयोग किया और यह पाया कि मटर के पौधों में कुछ ऐसे लक्षण पाए जा रहे हैं जो झोड़ियों में पाए जाते हैं और ऐसे चिपक चिकने या खुदरे हैं, खुरदरे, लंबे या बोने, पीले या हरे आदि है। ऑप्शन ए डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, ऑप्शन बी ग्रेगोर जोहान मेंडल, ऑप्शन 3 जॉर्ज मेस्ट्रल, ऑप्शन 4 चार्ल्स डार्विन। तो साचो जवाब है ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 71, निम्नलिखित में से कौन सा NCF 2005 के अनुसार EVFs पाठ्यक्रम में सुझाए गए 6 विषयों में से एक है। ऑप्शन 1 पदार्थ, ऑप्शन 2 प्राकृतिक संसाधन, ऑप्शन 3 तीजो चीजें जो हम बनाते हैं और कर सकते हैं, ऑप्शन 4 चीजें कैसे काम करती है। तो साचो जवाब है ऑप्शन 3। प्रश्न नंबर 72, उपाख्यान अभिलेखों में क्या नहीं दर्ज करना चाहिए। तो ऑप्शन छे एक ए और बी, ऑप्शन बे छे सी और डी, ऑप्शन 3 छे ए बी और सी, ऑप्शन 4 छे ए सी और डी। तो साचो जवाब छे ऑप्शन 1। प्रश्न नंबर 73, आप एकीकृत एवीएस कक्षा के लिए कैसे योजना बनाएंगे। ऑप्शन 1 एक पाठ में 2 या अधिक विषयों को मिलाएंगे, ऑप्शन 2 अलग योजनाओं में सभी विषयों को अलग करेंगे, ऑप्शन 3 विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के लिए अलग अध्यापकों का प्रबंध करेंगे, ऑप्शन 4 पर्यावरण विज्ञान के लिए अलग अध्यापक का प्रबंध करेंगे। साचो जवाब है ऑप्शन 1। प्रश्न नंबर 74, पुनीत ने अपनी कक्षा में कक्षा 5 के शिक्षार्थियों को मानव शरीर की रूपरेखा एक रूपरेखा दी और उसने भोजन विषय पढ़ाने से पहले पाचन तंत्र को बनाने का कहा। पुनीत चाहता था ऑप्शन 1 परीक्षण करना कि शिक्षार्थियों नामांकित आलेख बना सकते हैं, ऑप्शन 2 पाचन से संबंधित शिक्षार्थियों के विचारों को प्राप्त करना, ऑप्शन 3 अच्छे ड्राइंग कौशल वाले शिक्षार्थियों की पहचान करना, ऑप्शन 4 पाचन की प्रक्रिया पर शिक्षार्थियों का मूल्यांकन करना। साचो जवाब है ऑप्शन 2। प्रश्न नंबर 75, निम्नलिखित में से क्या रचनात्मक आकलन के संबंध में सही नहीं है। ऑप्शन 1 रिपोर्ट कार्ड के प्रत्येक तिमाही में इसकी सूचना दी जानी चाहिए, ऑप्शन 2 अधिगम को सुदृढ़ करने के लिए यह अध्यापक को समय पर कार्यवाही करने में मदद करना चाहिए, ऑप्शन 3 इसको छात्रों की प्रगति की निगरानी में करनी चाहिए, ऑप्शन 4 बच्चों के सीखने की कोई भी जानकारी रचनात्मक आकलन में मदद कर सकती है। साचो जवाब है ऑप्शन 1। प्रश्न नंबर 76, स्मिता अपने शिक्षार्थियों को कार्य के संबंधित लैंगिक विषमता और रूढ़िवादी छवियों के प्रति संवेदनशील करना चाहती है। स्मिता को निम्नलिखित में से एक अपनी कक्षा में क्या करना चाहिए। ऑप्शन 1 रूढ़िवादी मॉडलों को छात्रों को प्रस्तुत करें, ऑप्शन 2 विभिन्न प्रकारों के कार्यों के कॉलेज फ्लैश कार्ड दिखाए, ऑप्शन 3 केवल लड़कों से प्रतिदिन कक्षा को साफ करने को कहे, ऑप्शन 4 एक छात्र की माँ को कक्षा में आमंत्रित करें और
जो ऑटो चालक है, तो जवाब छे ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 77, कक्षा वी के समय में आमतौर पर अपना दिया हुआ कक्षा का कार्य नहीं करते हैं, मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा उपाय क्या हो सकता है? ऑप्शन एक, उसकी कठिनाई का पता लगाने और उसके अनुसार कक्षा कार्य को समायोजित करने के लिए उससे बात करें। ऑप्शन बी, दूसरी किसी दूसरे बच्चे को उसकी कक्षा के कार्य में पूरा करने में मदद करें। ऑप्शन तीन, माता पिता से बात करें और उन्हें सलाह दें। ऑप्शन चार, उसे वैकल्पिक और आसान गृह कार्य दे। तो साचो जवाब है ऑप्शन एक। प्रश्न नंबर 78, मुस्कान ने परिवहन और डीजल वाहनों का उपयोग निषिद्ध होना चाहिए विषय पर एक वाद विवाद का आयोजन किया। मुस्कान के द्वारा इस विषय पर कक्षा में वाद विवाद के आयोजन का क्या उद्देश्य है? ऑप्शन एक, वह पूरी तरह से परिवहन में डीजल वाहनों पर प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है। ऑप्शन बी, यह छात्रों के विचारों को जानने और उन्हें सही करने में मदद करेगा। ऑप्शन तीन, वह आधुनिक वाहनों के उपयोग में लाभों पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है। ऑप्शन चार, इस मुद्दे पर छात्रों को कई दृष्टिकोण की सराहना करने में मदद करता है। साचो जवाब है ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 79, ईवीएस में मानचित्रण कौशल। ऑप्शन एक, लैंडस्केप खींचने के कौशल को विकसित करता है। ऑप्शन बी, पूर्वानुमान और गणना के कौशल को विकसित करता है। ऑप्शन तीन, रिकॉर्डिंग कौशल को विकसित करता है। ऑप्शन चार, स्थानों की सापेक्ष स्थिति को समझ को विकसित करता है। साचो जवाब है ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 80, ईवीएस की प्रतिकृति प्रकृति सहायक है। ऑप्शन छे, पाठ्य चर्चा के भार को कम करने और विशिष्ट प्रकरणों को पेश करने में। ऑप्शन बी, पाठ्यचर्या के भार को कम करने और शिक्षार्थियों को सार्थकतापूर्वक सीखने में। ऑप्शन तीन, शिक्षार्थियों केंद्रित उपागम का पालन करने और संकल्पनाओं की अधिक संख्या का परिचय देने में। ऑप्शन चार, दी गई सूचनाओं और विवरणों में सीखने में। साचो जवाब है ऑप्शन बी। प्रश्न नंबर 81, निम्नलिखित में से क्या ईवीएस में आकलन का एक व्यापक संकेत नहीं है? ऑप्शन एक, सहयोग। ऑप्शन बी, न्याय के प्रति सरोकार। ऑप्शन तीन, समानता के प्रति सरोकार। ऑप्शन चार, अवधारणा मानचित्र। साचो जवाब है ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 82, कुछ हजार साल पहले भारत में तालाबों के निर्माण के लिए बिरुनी के अवलोकन के आधार पर कक्षा 5 ईवीएस में पाठ्य पुस्तक में एक अनुच्छेद है, इस अनुच्छेद को शामिल करने का क्या उद्देश्य है? ऑप्शन एक छे ए बी ने सी, ऑप्शन बी छे ए सी डी, ऑप्शन तीन छे केवल ए और डी, ऑप्शन चार छे केवल ए और सी। साचो जवाब छे ऑप्शन बी। प्रश्न नंबर 83, अपनी कक्षा में 50 से अधिक छात्रों के साथ वाणी उन्हें ऐसी गतिविधि में जोड़ना चाहती है जिसमें सीखने को बढ़ाने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियों शामिल होती हो, निम्न में से कौन सा क्रियाकल्प उपरोक्त कार्य के लिए ठीक होगा? ऑप्शन एक, कौशलों के प्रदर्शन के लिए समुदाय में संदर्भ व्यक्तियों को आमंत्रित करना। ऑप्शन बी, समूह चर्चा को प्रोत्साहित करना। ऑप्शन तीन, उचित वीएफ साधन के लिए स्मार्ट कक्ष का उपयोग करना। ऑप्शन चार, नजदीक के स्थान के लिए
क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना। साचो जवाब है ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 84, इकरा अपने शिक्षक शिक्षार्थियों को EVS के में समाचार पत्रों और पत्रिकाओं को पढ़ने के लिए क्यों प्रोत्साहित करती है? ऑप्शन एक, ये मनोरंजक संसाधन उपलब्ध है। ऑप्शन बे, ये शिक्षार्थियों को उन्हें अपने संसार से जुड़ने में सहायता करते हैं। ऑप्शन त्रण, ये शिक्षार्थियों को स्वतंत्र बनाने में सहायता करते हैं। ऑप्शन चार, ये शिक्षार्थियों को प्रतिस्पर्धी बनाते हैं। साचो जवाब है ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 85, पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में उपयोग किया जाता है। ऑप्शन एक, अनुशासन को बनाए रखने के लिए। ऑप्शन बे, ध्यान खींचने के लिए। ऑप्शन तीन, नियमों के पालन का बढ़ावा देने के लिए। ऑप्शन चार, कक्षा कक्ष में जिज्ञासा को बढ़ाने के लिए। साचो जवाब है ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 86, नीचे दिए गए कौन से एक राज्य में तोरांग का अर्थ है जंगल? साचो जवाब ऑप्शन छे एक, असम। ऑप्शन बे, ओडिशा। ऑप्शन त्रण, मिजोरम। ऑप्शन चार, झारखंड। साचो जवाब छे चार, ऑप्शन चार। प्रश्न नंबर 87, आपका घर एक स्थिति पर है तथा आपका विद्यालय वाय स्थिति पर है। यदि आपका विद्यालय ठीक सामने है परंतु बीच में व्यस्त राजमार्ग होने के कारण आप सीधे नहीं जा सकते हैं, अतः पहले आप ठीक दक्षिण में 125 मीटर दूर जाते हैं, फिर ठीक पूर्व में 100 मीटर लंबा सुरंग पथ पर पार करते हैं और अंत में आप ठीक उत्तर में 125 मीटर दूरी पर वाई पर अपने विद्यालय में पहुंचते हैं। तो वाई पर विद्यालय के सापेक्ष एक्स पर आपका घर कहाँ स्थित है? ऑप्शन एक, 150 मीटर ठीक दक्षिण में। ऑप्शन बे, 100 मीटर ठीक पूर्व में। ऑप्शन तीन, 100 मीटर ठीक पश्चिम में। ऑप्शन चार, 125 मीटर ठीक उत्तर में। साचो जवाब है ऑप्शन तीन। प्रश्न नंबर 88, कोई लड़का नागर फोइल में मडगांव के जाने के लिए 4 जून 2020 को किसी रेलगाड़ी से सवार हुआ। यह रेलगाड़ी 22:30 बजे नागर कोयल से चली और 6 जून 2020 को 4:30 बजे गढ़गांव पहुंची। यदि उस समय अंतराल में रेलगाड़ी ने 1145 किलोमीटर दूरी तय की तो रेलगाड़ी की औसत चाल लगभग क्या थी? ऑप्शन एक, 36.5 किलोमीटर अवर पर अवर। ऑप्शन बे छे, 38.5 किलोमीटर पर अवर। ऑप्शन त्रण छे, 40.5 किलोमीटर पर अवर। ऑप्शन चार छे, 42.5 किलोमीटर पर अवर। साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 89, नीचे दिए गया कौन सा कथन मधुमक्खियों और छत्तों के विषय में नहीं है, सही नहीं है? ऑप्शन एक, प्रत्येक छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। ऑप्शन बे, नर मक्खियाँ छत्तों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। ऑप्शन तीन, छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मक्खियाँ होती है। ऑप्शन चार, छत्ते में केवल कुछ नर मक्खियाँ ही होती है। तो साचो जवाब छे ऑप्शन बे। प्रश्न नंबर 90, आज हम मिर्ची के बिना भोजन की कल्पना भी नहीं कर सकते, इसे व्यापारी हमारे देश में लाए थे। ऑप्शन एक, अफगानिस्तान से। ऑप्शन बे, इंग्लैंड से। ऑप्शन तीन, दक्षिणी अमेरिका से। ऑप्शन चार, दक्षिणी अफ्रीका से। साचो जवाब छे ऑप्शन तीन। तो मित्रों, थैंक यू मित्रों, तो मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानुं भूलशो नहीं। लाइक करो, शेयर करो ने सब्सक्राइब जरूरथी करो।